हेलो गाइस, मैं प्रियंका श्री प्रियंका किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो अभी मैं बना रही हूँ गुड़ के इसके तिल के लड्डू और गुड़ की बना रही हूँ पात। तो तिल के लड्डू बनाने के लिए मैंने तिल को इसी कढ़ाई में सेक लिए हैं। ये देखिए इस तरीके से। तो थोड़ा तिल को सेका है मैंने और सेकने के बाद इसको परात में निकाल लिया है ठंडा होने के लिए। और अभी इसी कढ़ाई में मैंने गुड़ डाला है। ओनली 2 चम्मच पानी डालना है और गुड़ डाल देना है। अब हम इसकी बनाते हैं चाशनी गुड़ की। ये देखिए इस तरीके से। पूरा गुड़ जो है गल जाना चाहिए अपना, और अच्छे से उकाली आ जानी चाहिए। पूरा गुड़ है ना जो है मेल्ट हो जाना चाहिए। संक्रांति आ रही है और संक्रांति पे तिल के लड्डू यानी कंपल्सरी तिल के लड्डू है, कसार के लड्डू है। और हमारे इसमें क्या करते हैं, तिल के लड्डू और कसार के लड्डू जब कड़पते हैं, जो हम उसको तेरुंडा जो बोलते हैं, तेरुंडा देते हैं, 13 चीज़ें कुछ भी 13 चीज़ें देते हैं और उसमें लड्डू कड़पते हैं। उसके लिए भी क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा बनानी होती है। It's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take the hit and still finish in one, yeah, yeah. Memory lane isn't that too far away from us, yeah, yeah. Once we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. और अब हम इसको क्या करेंगे, गरम गरम कोई हमें लड्डू बनाने पड़ेंगे। नहीं तो मैंने कहा ना आपको कि चाशनी ठंडी होने के बाद क्या होगा कि लड्डू बन नहीं पाएंगे। तो हम क्या करेंगे, ये बाउल है पानी का, ये बाउल है पानी का, ये देखिए इस तरीके से लड्डू हमारे बन जाएंगे।
इससे क्या कि वो चिपचिपा नहीं होता। हाँ, थोड़ा गरम लगता है, पर गरम तो होने पर ही बनेंगे लड्डू, इसलिए आप उसको ठंडा ना होने दें। ये मेरा बड़ा बन गया लड्डू, थोड़ा छोटे बनाने हैं। पानी लगने से क्या आराम से आसानी से बन जाते हैं। पानी लेते रहना हाथ में, और ये देखिए इस तरीके से हमारे लड्डू बन जाएंगे। ये पानी लिया, ऐसा करना, पहले ऊपर ऊपर से ही बनाना, नीचे से थोड़ा गर्म रहते हैं तो ऊपर से क्या ठंडे रहते हैं। I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet. With you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day. For you I'd give my life away. Never leave me, never let me go. My summer love, been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours. Forever yours, my love is forever yours. हो गए एकदम बढ़िया। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए माय यूट्यूब चैनल। और फिर से एक बार मैं कहना चाहूँगी हैप्पी मकर संक्रांति इन एडवांस। बाय बाय।